हेलो दोस्तों, आज हम ब्रोजडेक्स सिरप के बारे में बात करते हैं। यह डॉक्टर रेड्डी कंपनी का आता है। यह 100 ml का सिरप होता है दोस्तों। और इसकी एमआरपी के बारे में बात करें तो इसकी एमआरपी 156 होती है। तो दोस्तों आइए जानते हैं ये किस काम आती है सिरप। दोस्तों यदि आपके गले में कफ है और आपको बलगम जैसी समस्या बार बार देखने को मिल रही है तो दोस्तों मार्केट में ब्रोजडेक्स सिरप आती है। इसका उपयोग 10 ml तक दिन में 3 बार कीजिए। लगातार इसके उपयोग 4 से 5 दिन तक कीजिए, जिससे आपको बलगम या कफ जैसी समस्या से राहत मिल सकती है।